दो मैच खेले जाएंगे फ्राइडे को बिग बैश लीग में। सबसे पहले मैच खेला जाएगा होबार्ट हरिकेन्स और सिडनी सिक्सर्स के बीच। तो मैं फिर हाजिर हूँ ESPN क्रिकेट फैंटास्टिक 11 के साथ, और थोड़ी देर में हमारे साथ जुड़ेंगे एक ऑस्ट्रेलिया के एक्सपर्ट। तो ये रहे हमारे पिक्स। तो चले सबसे पहले हमारे पिक्स की तरफ जाते हैं, और पहले हमारे प्रो टिप को हम रिवील करते हैं। और ये मैच जो खेला जाएगा ये एलिस स्प्रिंग्स में होगा, और जहां तक पिच का सवाल है एलिस स्प्रिंग्स में ज़्यादा कुछ जानकारी हमारे पास नहीं है। हमारे एक्सपर्ट से ज़रूर थोड़ी देर में पूछेंगे, लेकिन जो हमारी रिकमेंडेशन होगी, प्रो टिप होगी, वो यही है कि जो प्रूवन फैंटेसी मंत्रा है, ज़्यादा बैट्समैन को आप पिक कीजिए और ऐसे बॉलर्स को भी पिक कीजिए जो बैट कर सकते हैं। तो इसी के साथ हमारा कैप्टन रिकमेंडेशन होगा जॉश फिलिप, जो फर्स्ट मैच में उन्होंने एक बहुत ही शानदार 81 की पारी खेली थी, और जो विकेट कीपिंग ऑप्शन भी है जॉश फिलिप आपके लिए, तो एक्स्ट्रा पॉइंट्स भी आपको दे सकते हैं। तो जॉश फिलिप विल बी आवर कैप्टन रिकमेंडेशन। साथ ही वाइस कैप्टन रिकमेंडेशन विल बी डार्सी शॉर्ट, जो इतिहास देख ले बिग बैश का, तो लीडिंग रन गेटर रहे हैं एक सीजन में, और डार्सी शॉर्ट को आप अपना कैप्टन भी बना सकते हैं, लेकिन हमारी रिकमेंडेशन ये होगी कि वाइस कैप्टन को आप बनाए डार्सी शॉर्ट, क्योंकि उनके जो ओपनिंग पार्टनर है मैथ्यू वेड, वो अब तक खेल नहीं रहे हैं अपनी टीम के लिए। तो शॉर्ट जो है पिछले सीजन 146 के स्ट्राइक रेट से खेले थे, और बहुत ही अच्छा, और कभी कभार बॉलिंग में भी आपको कुछ पॉइंट्स दिला सकते हैं डार्सी शॉर्ट। तो ये है हमारे कैप्टन और वाइस कैप्टन रिकमेंडेशंस। साथ ही टॉप पिक्स का जहां सवाल है, मोइसेस हेनरिक्स जो सिक्सर्स के एक रिलायबल और इनफॉर्म मिडिल ऑर्डर बैट्समैन है, तो वो आपकी 11 में ज़रूर होने चाहिए। अगर आप उनके नंबर्स को भी देखें तो मोइसेस हेनरिक्स इज अ शॉर्ट फैंटेसी पिक। जेम्स फॉकनर, अब थोड़ा प्रेशर उन पे होगा, क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ लीडिंग द अटैक है जेम्स फॉकनर पे। जोफ्रा आर्चर फिलहाल नहीं है इस टीम में, और थोड़े विकेटलेस अभी रह चुके हैं ऑफ लेट। फॉर्म अच्छा नहीं रहा है, लेकिन ऑलराउंडर है, और जॉइंट हाईएस्ट विकेट टेकर थे आर्चर के साथ लास्ट सीजन जिमी फॉकनर होबार्ट हरिकेन्स के लिए। तो होबार्ट हरिकेन्स के लिए हम फॉकनर और मोइसेस हेनरिक्स दोनों को रेकमेंड करेंगे। साथ ही बेन मैकडर्मिट, जो हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के लिए उनको कॉल अप भी मिला था, एक टास्मेनिया के लिए लिस्ट ए क्रिकेट में ओपनिंग बैटिंग करते हैं, और डार्सी शॉर्ट के साथ मानते हैं हम कि वो उतरेंगे ओपनिंग बैटिंग करने के लिए। तो बेन मैकडर्मिट इज अनदर वन ऑफ आवर टॉप पिक्स एट दिस पॉइंट। अब मैं स्वागत करूंगा हमारे शो पे फॉर द फर्स्ट टाइम फॉर्मर ऑस्ट्रेलिया बैट्समैन ब्रैड हॉज, एंड ऑफ कोर्स T20 legend in himself. Hodgie, let's get your thoughts on the top picks. We've gone with Hendricks, Faulkner and Ben McDermott as our top picks, and Josh Philippe, who started the season so well, as our captain, and Darcy Short as a potential vice captain pick. Your thoughts? Definitely agree with Josh Philippe as the captain. I saw him play 24 hours ago at the Sydney Cricket Ground, and he was amazing. Also wicket keep, so he could get some points there. Darcy Short was the leading run scorer in BBL last year, so certainly he will gain some points. I was at the ground today, and it's going to be 43 degrees tomorrow. So what I'm suggesting is that maybe you could have found space for Stephen O'Keefe as a spin bowler on this surface. So it's going to be very tough for the quick bowlers. You've picked Ben Dorshus, Tom Curran, Riley Meredith and James Faulkner, but I just certainly think that spin will play a part tomorrow. So that might be something which you may need to consider. Alright, let's move on to some of our value picks as well, और value picks हम हर शो में आपको बताते ही है। तो सबसे पहले डैनियल ह्यूज की थोड़ी सी बातचीत हो जाए। जो होबार्ट हरिकेन्स की बॉलिंग यूनिट है थोड़ी सी अनसेटल्ड है, सो सिडनी सिक्सर्स के टॉप ऑर्डर बैट्समैन पे आप रिलाई कर सकते हैं। सो डैनियल ह्यूज, जिन्होंने फर्स्ट गेम में भी थोड़ी सी प्रॉमिस दिखाई थी, तो आप उन पे आप दाव लगा सकते हैं। साथ ही राइली मेरेडिथ, हुज अ राइजिंग स्टार, और ऑस्ट्रेलिया में काफ़ी लोगों से हाईली रेट करते भी है, एंड पिछले साल सिर्फ जोफ्रा आर्चर के पीछे रहे थे, खाली 2 विकेट पीछे रहे थे लीडिंग विकेट टेकर्स की लिस्ट में अपनी टीम के लिए, और जिमी फॉकनर के साथ राइली मेरेडिथ विल लीड द अटैक. सो दोज आर आवर टू वैल्यू पिक्स. नाउ वी जस्ट हैव अ लुक एट आवर 11 एंड गेट थॉट्स फ्रॉम ब्रैड हॉज एज वेल. तो डार्सी शॉर्ट और जॉश फिलिप वाइस कैप्टन एंड कैप्टन रिकमेंडेशंस, डैनियल ह्यूज, बेन मैकडर्मिट, जेम्स विंस को हम रेकमेंड भी करेंगे, साथ ही डेविड मिलर साउथ अफ्रीका के बैट्समैन जो खेलेंगे इस मैच में, मोसेस हेनरिक्स, जेम्स फॉकनर, राइली मेरेडिथ, Tom Curran is also recommended by us, as well as Ben Dorshus, who started the season well. That's a pretty good team for you, Brad Hodge. Anyone else that you'd like to recommend, or any other suggestions that you've got as we look at our fantastic 11 for this game? Yeah, it's a pretty good 11 that you've selected there. You've just picked the best players in the whole competition for the Sydney Sixers and Hobart. Yeah, I would probably even consider Steve O'Keefe to be put into that 11. I just think that his versatility with the ball in the power play, middle overs for Sydney, he was 21 wickets in the competition last year. He's just a really cagey bowler, and it's going to be hot here in Alice Springs. So
spin might play a big part. I definitely think that Tom Curran is going to be one which is going to have a very good game tomorrow, and Ben Dorshers has been good with the ball, and Riley Meredith, as you picked, filling in for Jofra Archie, is going to have to play a big role. So certainly some good choices there. All right, thank you very much, Brad Hodge, for your time and your thoughts, and thank you for watching as well. अब ध्यान रखिए, टॉस के बाद अपनी फाइनल जो आप टीम सेलेक्ट करेंगे उन्हीं प्लेयर्स को सेलेक्ट कीजिए जो प्लेइंग 11s में अनाउंस किए जाए दोनों टीम्स की तरफ से। फिर मैं ज़रूर हाजिर रहूँगा हमारे एक्सपर्ट्स के साथ, हमारी एक्सपर्ट ओपिनियन और स्टैट्स के साथ ESPN Cricinfo फैंटास्टिक 11 पर।